हमारा शरीर जितना दिखता है उससे कहीं ज्यादा रहस्यमयी है। अभी इसी पल हमारे दिमाग के अंदर बिजली दौड़ रही है, इतनी एनर्जी कि एक छोटा बल्ब जल सके। लेकिन अजीब बात यह है, हमें इसका एहसास भी नहीं होता। जब हम गहरी नींद में होते हैं, हमारा दिमाग सबसे ज्यादा जाग रहा होता है। सपने सिर्फ कल्पना नहीं, दिमाग की हिडन एक्टिविटी है। हर सेकंड हमारा शरीर लाखों कोशिकाएं खत्म करके नई बना देता है। यानी धीरे धीरे हम वही इंसान नहीं रहते जो पहले थे। और सबसे चौंकाने वाला सच, हमारा दिमाग सब दर्द समझता है, लेकिन खुद कभी दर्द महसूस नहीं कर सकता। इसलिए कुछ सर्जरीज में इंसान जागते हुए भी अपना ऑपरेशन करवा सकता है। हम इंसान नहीं समझते कि हम खुद एक चलता फिरता चमत्कार हैं।